तो बच्चों, हम लोग पिछले क्लास में कुछ डायमेंशनल इक्वेशन के यूजेस की बात की थी। अब हम लोग उस पर कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो बचे हुए थे, और जिससे कुछ आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होगी, तो उस तरह के दो चार पांच प्रॉब्लम आज हम लोग सॉल्व करते हैं, जिसके बाद हम लोग को डायमेंशनल इक्वेशन के यूजेस क्लियर हो जाएंगे। तो ये जो पहला प्रॉब्लम है वो ये है कि कैलकुलेट द डायमेंशन ऑफ अल्फा बीटा एंड गामा इन द इक्वेशन ई इज इक्वल टू अल्फा एम प्लस बीटा एम माइनस वन एल टी माइनस टू एंड गामा एम एल टी माइनस वन, वेयर ई इज द एनर्जी। यही क्या है? एनर्जी है। तो अब देखिए, जो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी आपको बताया था, उसके मुताबिक अगर ये एनर्जी है तो ये भी एनर्जी होगा, ये भी एनर्जी होगा और ये भी एनर्जी होगा। सिमिलर क्वांटिटी शुड बी एडेड और सब्सट्रैक्टेड। तो हम लोग लिखेंगे एनर्जी ई इज इक्वल टू अल्फा एम एंड हेंस डायमेंशन ऑफ एनर्जी इज एम एल टी माइनस टू इज इक्वल टू अल्फा एम। सो अल्फा इज एम एल टू t माइनस टू डिवाइडेड बाई m, दैट इज m l टू t माइनस टू बाई m कैंसिल, सो इट इज l टू t माइनस टू। नाउ सिमिलरली बीटा इज अगेन एनर्जी इज इक्वल टू बीटा m माइनस वन l t माइनस टू। So beta is energy ML2 T minus 2 divided by M minus 1 L T minus 2. So T minus 2 T minus 2 cancel, L L cancel. So it is M2 L. And again energy is your gamma ML T minus 1. So gamma is energy by m l t minus 1, so it is m l 2 t minus 2 and this is m l t minus 1. तो ये m से m cancel होगा, l से l cancel होगा, l t minus 1. तो इस तरीके से आपने alpha, beta and gamma के dimension को निकाल दिया। हम दूसरा problem इसमें लिखते हैं। Suppose acceleration of the particle is acceleration of a particle as a function of time is written as f is equal to at plus bt plus ct plus d plus t square. Find the dimension of a, b, c and d. Dimension of a, b, c and d. So this is your acceleration. Acceleration is L T minus 2 and is equal to A T. So A is equal to L T minus 2 by T. It is L T minus 3. Again acceleration is L T minus 2 and it is equal to B T. So it is B T. So B is L T minus 2 by T, that is L. So it is, yeah, this is T square. This is T square. So it is T square and it is L T minus 4. अब ठीक इसी तरीके से
ये D और T को आपने ऐड किया है एंड सिमिलर क्वांटिटी शुड बी एडेड और सब्सट्रैक्टेड. सो D हैज़ द डायमेंशन ऑफ T स्क्वायर. सो D इज T स्क्वायर. सो द डायमेंशन ऑफ D इज M0 L0 T टू द पावर 2. And now, acceleration F is equal to CT divided by T square. It has the dimension of T. So it is C by T. And L T minus 2 is C T minus 1. So dimension of C is L T minus 2 by T minus 1. So it is C T minus 1. So you can easily calculate the dimension. Again, we can write the other equation also. For example, if the displacement of a particle y is given by a sine omega t plus kx, or it may be kx minus omega t, find the dimension of omega and k. Find the dimension of omega and k. Now, it is very easy. Y is the displacement. Y is the displacement. So, y displacement hai omega or k or a ke dimension ko humko nikalna hai. This is very simple. This is angle. Omega t is angle and kx is also angle. And angle has no dimension. So omega t is dimensionless. So omega is 1 by t. So t minus 1. Again, this is also angle kx. So kx is also dimensionless. And k has a dimension of 1 by x. That is L minus 1. So, now sine theta has no dimension. Sine 30 is half, sine 60 is root 3 by 2. So, this has no dimension. So, if y is displacement, a is also displacement. So, y is a is L. So, a has a dimension of L. Omega has a dimension of t minus 1. And k has a dimension of L minus 1. Similarly, if the displacement of a particle is written as V0 by alpha 1 minus e to the power minus alpha t, S is displacement. S is displacement. Then find the dimension of alpha and V naught. Alpha and V naught. So power has no dimension. Power is a number pure. So if pure number power, so it has no dimension. Alpha t is 1. So alpha is 1 by t, t minus 1. And this is 1, so this is also 1. So the number in the bracket has no dimension. So now S is V naught by alpha. So V naught is S into alpha. S is displacement. Alpha is T minus 1. So we have calculated the dimension of course, alpha and V naught. So is tarike se hum log ye koi bhi dimension ab yahan nikal sakte hain. दूसरा जो उसका यूजेस था उस पर कुछ हम लोग बातचीत करते हैं. आपसे पूछा जाए कि अगर फोर्स मास एंड लेंथ को हम लोग फंडामेंटल यूनिट ले लें देन व्हाट विल बी द डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी. तो हमारा प्रॉब्लम है कि फोर्स मास एंड लेंथ आर टेकन एज फंडामेंटल यूनिट देन व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ. तो मैंने कहा फोर्स मास एंड लेंथ. फोर्स मास एंड लेंथ आर टेकन एज फंडामेंटल यूनिट.
टेकन एज फंडामेंटल यूनिट फाइंड द डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी. तो ये आपका एक प्रॉब्लम हुआ. तो आप लोग बहुत आसानी से देखिए फोर्स को लिखते हैं. फोर्स इज एम एल टी माइनस टू. अगर हमने ऐसा किया कि यहाँ m है l 2 t माइनस टू और फिर यहाँ एक l लिख दिया. सो वन l ऊपर डिनोमिनेटर में लिया और एक न्यूमरेटर में. दिस l 2 t माइनस टू इज वेलोसिटी. सो इट इज m v स्क्वायर बाई l. सो f मल्टीप्लाइड बाई l डिवाइडेड बाई m इज v स्क्वायर. सो डायमेंशन ऑफ v इज f L M minus 1 and of course this is V square. So V has F half L half M to the power minus half. So now this problem again similar तरह का एक problem ये हो सकता है और वो ये कि अगर Planck's constant, gravitational constant and velocity of light is taken as fundamental unit, then calculate the dimension of mass, length and time. तो mass, length and time के dimension को calculate किया जाए अगर Planck's constant, gravitational constant and velocity of light are taken as fundamental unit. अगर उसको हम fundamental unit लेते हैं then हम लोग कैसे mass, लेंथ और टाइम के डायमेंशन को कैलकुलेट करेंगे. तो हम लोग करते हैं उसको कैसे करते हैं देखा जाए तो दिस इज योर वेलोसिटी ऑफ लाइट सी एल टी माइनस वन. प्लैंक्स कांस्टेंट एच has the dimension of energy by frequency. तो Planck's constant के dimension को हम लोग देख सकते हैं energy ML2 T minus 2 by frequency that is M L2 T minus 1 and gravitational constant G को लिखते हैं हम लोग F is equal to G M1 M2 by R square. So dimension of G is F R square divided by M square ML T minus 2 L2 and this is M2. So gravitational constant G has the dimension of M minus 1 L3 T minus 2. So G H and C are taken as fundamental unit. Then what is the dimension of your mass, length and time? So we can write G M minus 1 L3 T minus 2. Planck's constant H is M L2 T minus 1 and velocity of light C is L T minus 1. So now these are of course taken to be the fundamental unit. Then what is the dimension of mass, length and time? So, अगर हम लोग इस इक्वेशन को ठीक से ऑब्जर्व करते हैं अगर थोड़ा सा आप इसको ऑब्जर्व करेंगे तो आप देखें कि अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया जाए C into H. So, if C is multiplied by H, we get M L3 T minus 2. M
एल थ्री टी माइनस टू. सो एम एल थ्री दिस इज वेलोसिटी ऑफ लाइट, दिस इज प्लैंक्स कॉन्स्टेंट एम एल टू टी माइनस टू एंड दैट इज ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट एम माइनस वन एल थ्री टी माइनस टू. अब आप इसको जी से डिवाइड कर दीजिए. तो आपने जी से जब डिवाइड किया तो जी इज एम माइनस वन एल थ्री एंड टी माइनस टू. तो आप अगर इसको ठीक से ऑब्जर्व करते हैं तो एल टू एंड एल वन एल थ्री एंड टी टू. सो यू कैन ईजिली कैंसिल दिस टू एंड दिस इज एम टू. सो द डायमेंशन ऑफ एम इज सी हाफ एच हाफ एंड जी माइनस हाफ. So this is the dimension of mass in terms of Planck's constant, velocity of light and gravitational constant. अब हम ऐसा करें, ये दोनों को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो g into h का वैल्यू हो जाता है m से m कैंसिल होगा l to the power 5 and t minus 3. g into h is m m cancel l 5 t to the power 5 and here c is l t minus 1. If we want to eliminate length, if we want to eliminate length, अगर L को हम खत्म करना चाहते हैं तो C5 is L5 T minus 5 and this is GH is L5 T minus 3. So L5 से L5 cancel हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका T minus 2. तो आप देखेंगे T2 का वैल्यू हो जाएगा जी एच एंड दिस इज ऑफ कोर्स C टू द पावर 5. उलट दिया है मैंने तो T का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा G टू द पावर हाफ H टू द पावर हाफ एंड C टू द पावर माइनस 5 बाई 2. और अगर मुझे टाइम को एलिमिनेट करना है तो हम लिख सकते हैं जी एच इज एल फाइव एंड टी माइनस थ्री एंड सी थ्री इज ऑफ कोर्स एल थ्री एंड टी माइनस थ्री एंड इट इज कैंसिल आउट. सो इट इज एल टू. सो द डायमेंशन ऑफ एल इज जी हाफ एच हाफ एंड सी टू द पावर माइनस थ्री बाई टू. तो इस तरीके से हम लोग डिफरेंट क्वांटिटीज़ को फंडामेंटल लेकर हम लोग किसी और इवन फंडामेंटल यूनिट के डायमेंशन को भी निकाल सकते हैं. तो इस तरीके से अगर आपसे कभी पूछे कि मान लीजिए फोर्स टाइम एंड वेलोसिटी ये फंडामेंटल है, मास को आप निकालिए, ये फंडामेंटल हो गए. कौन फंडामेंटल हो गया? फोर्स टाइम एंड वेलोसिटी. डायमेंशन किसका निकालना है? मास का निकालना है. फोर्स को देखिए कैसे लिखेगा. फोर्स को लिखेगा एम एल टी माइनस टू. अब इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मास इनटू एक्सेलरेशन. फोर्स को लिखा आपने, फोर्स मास लिख दीजिएगा, एक्सेलरेशन को लिख दीजिएगा वेलोसिटी बाय टाइम. अब आपको क्या है, इस मास को अगर लिखना है तो मास इज फोर्स मल्टीप्लाइड बाय टी डिवाइडेड बाय वेलोसिटी. Force, time and velocity. So it is F T V minus 1. So इस तरीके से आप किसी को भी fundamental unit लेके किसी भी fundamental unit का dimension लिख सकते हैं. मैंने length, mass, time जो fundamental unit था उसका dimension लिख दिया taking Planck's constant, gravitational constant and वेलोसिटी ऑफ लाइट टू बी फंडामेंटल जो कि डिराइव थे. तो उस डिराइव को मैंने फंडामेंटल ले लिया. हम किसी को भी फंडामेंटल ले सकते हैं और हम किसी डिराइव क्वांटिटी का भी डायमेंशन उनके टर्म में ले सकते हैं. नाउ ये कन्वर्सन का मामला हुआ. अब हम लोग इस तरीके से ये एक फॉर्मूला निकाल सकते हैं. देखिए ये इसको हम लोग कहते हैं पॉइज़ली फार्मूला. यहाँ पे मैंने एक कंटेनर रख दिया और इस कंटेनर में जो वाटर फ्लो करता है इस ट्यूब से वो ट्यूब का वाटर जमा हो रहा है एंड इस पॉइंट ए और इस पॉइंट बी के बीच हम एक
प्रेशर ग्रेडियंट प्रोड्यूस करते हैं, इसमें वाटर डाल देते हैं सो दैट इट क्रिएट्स अ प्रेशर ग्रेडियंट। इसको थोड़ा और सिंपल कर दिया जाए ऐसे, ये ऐसे है, ट्यूब इज वेरी थिन, ये थिन ट्यूब है, तो इन दोनों पॉइंट के बीच का प्रेशर डिफरेंस है पी, लेंथ है इनके बीच एल, तो प्रेशर ग्रेडियंट का वैल्यू पी बाई एल हो गया। तो अकॉर्डिंग टू पॉइज़ली फॉर्मूला हम लोग देखते ये है कि ये जो अमाउंट ऑफ वाटर कलेक्टेड है, वॉल्यूम ऑफ वाटर कलेक्टेड पर सेकेंड इन द कंटेनर डिपेंड्स ऑन रेडियस ऑफ द ट्यूब, रेडियस ऑफ द ट्यूब कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ईटा, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी ईटा एंड थर्ड प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर पर यूनिट लेंथ, प्रेशर पर यूनिट लेंथ। देन हमको वॉल्यूम ऑफ वाटर पर सेकेंड के लिए एक एक्सप्रेशन निकालना है ऑन द डायमेंशनल एनालिसिस। तो डायमेंशनल एनालिसिस पे ये वॉल्यूम ऑफ वाटर है, इट इज सम कॉन्स्टेंट के आर टू द पावर ए, ईटा टू द पावर बी एंड प्रेशर पी बाय एल टू द पावर सी। या तीन से ज़्यादा वेरिएबल हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास तीन ही इक्वेशन है मास, लेंथ एंड टाइम के टर्म में। ये डायमेंशनल इक्वेशन के लिमिटेशंस भी हैं। तो अब देखिए यहाँ वॉल्यूम ऑफ वाटर पर सेकेंड एल थ्री टी माइनस वन इज सम कॉन्स्टेंट के एल टू द पावर ए, व्हाट इज द डायमेंशन ऑफ ईटा, डायमेंशन ऑफ ईटा फोर्स पर यूनिट लेंथ इज ईटा डी वी बाई डी जेड। तो ये हो गया एम एल टी माइनस टू एंड दिस इज एल टू एंड टी माइनस वन, सो ईटा हैज अ डायमेंशन ऑफ एम एल माइनस वन टी माइनस वन टू द पावर बीटा एंड प्रेशर ग्रेडियंट, प्रेशर इज फोर्स पर यूनिट एरिया, फोर्स इज एम एल टी माइनस टू, एरिया इज एल टू एंड दिस इज एल, सो फोर्स पर यूनिट एरिया ये आपका कैंसिल हो जाएगा तो आपको आएगा एम एल टू माइनस एंड टी माइनस टू, दिस इज योर प्रेशर ग्रेडियंट एम एल टी माइनस टू एल टू एंड एल माइनस वन। सो प्रेशर ग्रेडियंट हैज अ डायमेंशन ऑफ एम एल माइनस टू टी माइनस टू एंड ऑफ कोर्स दिस इज सी, दिस इज वॉल्यूम पर सेकेंड एंड आर एच इस इज ऑल्सो वॉल्यूम पर सेकेंड, दोनों एक ही तरह की सिमिलर क्वांटिटीज हैं इसलिए दोनों में मास, लेंथ एंड टाइम का डायमेंशन एक होगा। यहां मास का डायमेंशन जीरो है, यहां मास का डायमेंशन है बी और यहां से है सी, बी प्लस सी। यहां लेंथ का डायमेंशन थ्री है, यहां लेंथ का डायमेंशन ए है माइनस बी है एंड माइनस टू सी है, ए and minus b and of course minus 2c, और time का dimension यहाँ minus 1 है, यहाँ time का dimension minus b और of course यहाँ minus b and minus 2c है time का dimension। yes, तो b plus c is 0, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं पहले equation से b is equal to minus c, b is equal to minus c, तो b इज इक्वल टू माइनस सी अगर लिख डालेंगे तो माइनस वन इज इक्वल टू माइनस बी एंड c को क्या लिख डालेंगे आप माइनस टू और c को आप लिख डालेंगे माइनस बी, c को लिखेंगे माइनस बी, c को लिख देंगे माइनस बी, तो माइनस माइनस प्लस ये हो जाएगा आपको वन एंड दिस इज माइनस बी प्लस टू बी, सो इट इज b, सो b का वैल्यू आपको हो जाएगा माइनस वन, b इज माइनस वन, ये b का वैल्यू माइनस वन हो गया।
और जब b माइनस वन हो गया तो c का वैल्यू वन हो जाएगा, तो c का वैल्यू आपको वन हो जाएगा। तो इस तरीके से c वन। अब फिर हम देखते हैं थ्री इज इक्वल टू a माइनस बी माइनस टू सी। वॉट इज a? A is my dear nothing, you know, नहीं पता है। तो b का वैल्यू है माइनस माइनस प्लस वन, इट इज माइनस प्लस वन, और c का वैल्यू वन है तो माइनस टू हो जाएगा, c का वैल्यू वन। एंड दिस इज योर थ्री, तो थ्री इज इक्वल टू a माइनस वन एंड a इज इक्वल टू फोर, तो a इज फोर। अब आप लिख सकते हैं वॉल्यूम ऑफ वाटर पर सेकेंड इज सम कॉन्स्टेंट के आर टू द पावर ए। व्हाट इज ए? ए इज फोर। यस ईटा टू द पावर बी। व्हाट इज बी? बी इज माइनस वन। एंड प्रेशर ग्रेडियंट टू द पावर सी। एंड व्हाट इज सी? सी इज वन। सो द वॉल्यूम ऑफ वाटर फ्लोइंग पर सेकेंड इज के ईटा पी आर टू द पावर फोर बाई एल। और k का वैल्यू हम लोग एक्सपेरिमेंट से पता लगाते हैं, और इस k का जो वैल्यू होता है पाई बाई एट आता है, तो p पाई ईटा r टू द पावर फोर एट एल। दिस इज द वॉल्यूम ऑफ वाटर फ्लोइंग पर सेकेंड इन अ ट्यूब ऑफ रेडियस r अक्रॉस विच देर इज अ प्रेशर ग्रेडियंट एंड दिस इज कॉल्ड पॉइज़ली फॉर्मूला। अब इसमें बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है, जब हम लोग विस्कोसिटी पढ़ेंगे तो पॉइज़ली नाम सुन लेंगे। फिलहाल सिर्फ सुन लीजिए कि पॉइज़ली फॉर्मूला ये है कि इस ट्यूब से एक सेकेंड में कितने वाटर फ्लो करते हैं, अगर ट्यूब के दो एंड के क्रॉस प्रेशर ग्रेडियंट यानी प्रेशर पर यूनिट लेंथ का वैल्यू दे दिया जाए P by L, coefficient of viscosity of liquid is eta and radius is of course R। तो इस तरीके से हम लोगों ने डायमेंशन पे कुछ प्रॉब्लम ऐसे कैलकुलेट किए जिससे आसानी से हम लोग अब डायमेंशन को कुछ कुछ समझ सकते हैं कि what are the uses of dimensional equation। तो uses of dimensional equation में अब हम लोग ये देख सकते हैं कि किसी तरह का आप कोई प्रॉब्लम आपसे पूछा जाए, नाउ यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम। तो अब हम लोग अगले किसी लेक्चर में और आगे हम लोग कुछ करते हैं। डायमेंशन के बाद हम लोग एरर की बात करेंगे, और एरर एनालिसिस के अगले वेक्टर के लिए आप लोग इंतज़ार कीजिए। थैंक यू, बेस्ट ऑफ लक।